ਅੱਜਕੱਲ ਤੇ ਹੱਸਣਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਫੈਸ਼ਨ ਜਿਹਾ ਬਣ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਤੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਹੱਸਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕਿ ਇੰਜ ਕਰਨਗੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪੂਰਾ ਹੱਸਣਾ। ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦੀ ਖੋਜ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬੁਢਾਪਾ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਬੁਢਾਪੇ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਬੁਢਾਪਾ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰੱਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜੇ ਰੋਕਿਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਮਰ ਵੱਡੀ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਮਰ ਛੋਟੀ ਰਹਿ ਗਈ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਵੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਾ ਸਮਝੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਆਪਾਂ ਰਾਤੀ ਸੌਣ ਲੱਗੇ ਬਿਸਤਰਾ ਆਪਣਾ ਆਪ ਵਿਛਾਈਏ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀਆਂ ਉਂਗਲਾਂ ਵੀ ਚੱਲਣਗੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਐਕਟਿਵ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਸਾਡਾ ਸਰੀਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬੈਠਣ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ। ਘਰ ਵਿੱਚ ਬੱਚੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਰੋਜ਼ ਦੇ ਚੱਲਣ ਫਿਰਨ 'ਤੇ ਬਹੁਤੀ ਤਰਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਵੀ ਹਦਾਇਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਪੁੱਛਦੇ ਰਹੀਏ। ਬਸ ਇੰਨਾ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਾਂ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀਏ ਕਿ ਬੇਟਾ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲੇ ਹੋ, ਧਿਆਨ ਨਾ ਜਾਇਓ, ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਠੀਕ ਠਾਕ ਆਇਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੀ ਪਾਵਨ ਬਚਨ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ, 10 ਬਾਲਪਣ 20 ਸ਼ਰਵਣ ਈਸਾ ਕਾ ਸੁੰਦਰ ਕਹਾਵਾ, 40 ਪੁਰ ਹੋਏ 85 ਪੱਗ ਖਿੱਸੈ 60 ਕੇ ਬੜੇ ਪਾਵ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ 10 ਸਾਲ ਤੱਕ ਤਾਂ ਬਚਪਨ ਰਹਿੰਦਾ, 10 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਜਵਾਨੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰ ਪੈਂਦਾ, 20 ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਜਵਾਨ ਅਤੇ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 30 ਸਾਲ ਤੱਕ ਸੁੰਦਰਤਾ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਂਦਾ, 30 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੁੰਦਾ, ਔਰ 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ 40 ਸਾਲ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਨੂੰ ਆਖਦੇ ਹਨ ਭਰ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੋ ਕੁਝ ਹੋਣਾ ਸੀਗਾ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੰਨਾ ਜਵਾਨ ਹੋਣਾ ਸੀਗਾ ਉਹ 40 ਸਾਲ ਤੱਕ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਜਿੱਥੋਂ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ, ਇੱਕ ਸੈੱਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ, ਫਿਰ ਸੈੱਲਾਂ ਦਾ ਵਧਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਜੋ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮਾਂ ਦੇ ਗਰਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਾ 9 ਮਹੀਨੇ ਰਹਿੰਦਾ, ਸੈੱਲਾਂ ਦੀ ਹੀ ਇਹ ਇਕੱਤਰਤਾ ਹੈ, ਇਕੱਠ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਨਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ 40 ਸਾਲ ਤੱਕ ਵਿਗਿਆਨ ਦੀ ਖੋਜ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸੈੱਲਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਧਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। 40 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੈੱਲਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਘਟਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ 50 ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਫਿਰ ਕਾਫੀ ਗਿਣਤੀ ਘੱਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਿਗਿਆਨੀ ਦਾ ਲੇਖ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 40 ਸਾਲ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਰੀਬਨ 6 ਖਰਬ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੈੱਲ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਅਧੂਰਾ ਗਿਆਨ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀਗਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋਵਾਂ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਘੱਟ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗਿਣਤੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਘਟਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੈੱਲ ਮਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਬਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਘਟਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ 50 ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਹ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਪੱਗ ਪੈਰ ਖਿਸਕਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਥਿੜਕਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ, ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਤੁਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਨਾ ਆਪਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਜਦੋਂ 60 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਬੁਢਾਪੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰ ਪਿਆ ਹਾਂ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਵੀ 60 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਦੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਸੁਨੇਹਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਰੂਬਰੂ ਹੋਇਆ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ 60ਵਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਾਂ 60 ਤੋਂ ਟੱਪ ਗਏ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਵੀ, ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਤਜਰਬਾ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ 65 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਬੁਢਾਪਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦਿਨੋ ਦਿਨ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦੀ ਖੋਜ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬੁਢਾਪਾ ਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬੁਢਾਪੇ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਅਜੇ ਤੱਕ ਵਿਗਿਆਨੀ ਫੇਲ ਹਨ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਿਗਿਆਨੀ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸੁਰੇਸ਼ ਰਤਨ, ਨਾਰਵੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਰਹਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲੇਖ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਿ ਬੁਢਾਪਾ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਬੁਢਾਪੇ 'ਤੇ ਖੋਜ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਵਿਗਿਆਨ ਇਸ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਫਿਲਹਾਲ ਵਿਗਿਆਨੀ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਸਹਿਮਤ ਹਨ ਕਿ ਬੁਢਾਪਾ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਜਿਵੇਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਜਵਾਨੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਜਵਾਨੀ ਤੋਂ ਬੁਢਾਪੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ, ਬੁਢਾਪੇ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਵੱਧਦੇ ਹੋਏ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਮਰ ਵੱਧਦੀ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਤਿਵੇਂ ਤਿਵੇਂ ਬੁਢਾਪਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਜੋ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਉਮਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਉਮਰ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਗਏ। ਬੁੱਢਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਕੁਦਰਤੀ ਹੈ ਔਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਨੂੰ ਜਰਾ ਰੋਗ ਆਖਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਇਹ ਇੱਕ ਐਸਾ ਰੋਗ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਿਮਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਲੱਭ ਲੈਂਦੇ, ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਫਿਰ ਵੀ
बीमारी ना होने करके भी एक बीमारी है, जरा रोग है, एक ऐसा रोग है जो लाज इलाज है, जिसका कोई इलाज नहीं होने। मैं बेनती की थी कि विज्ञानी इसकी खोज कर रहे। सो मैं अपने बुजुर्ग भरावान एक मैं बेनती करनी है कि अपने आप को इन्ना भी कमज़ोर ना समझो कि तुम कोई काम नहीं कर सकते। तुम देखोगे मैं जो भी घर हों मैं अपने छोटे छोटे काम करता रहा, हाथी काम करता रहा हाँ। मैं अज एक झाड़ू लगाने वाली भी नाल वीडियो बनाई पा रहा। मेरा सिर्फ प्रेरणा देने का मतलब है। हाँ ये भी नहीं कि मैं झाड़ू नहीं मारता ज मैं सफाई सफुई नहीं करता। मैं वेला हूँ मैं सफाई करता रहा कि मेरी तंदुरुस्ती बनी रहे। मैं गमले घर रखे हुए हैं, गमलों की गोडी कर माली भी रखिया हो। जो मैं घर हूँ मैं आप उन्होंने देख रेख करना। तो बड़ी सिंपल जी गल है कि अपने आप को तुसी तंदुरुस्त रखने वास्ते बुढ़ापा तंदुरुस्त रखा जा सकता, जो रोकया तो नहीं जा सकता। बुढ़ापे में तंदुरुस्त रखा जाए जिमें आप रात सौन लगे बिस्तरा अपना आप बिछाइए, उनके नाल साड़ियां उंगलों भी चलनगियां, साडे शरीर की जिहड़ी ताकत वधेगी, असी एक्टिव होवांगे, असी फुर्तीले होवांगे। अपना बिस्तरा बिछाइए और अपने भांडे जे कोशिश करिए आप रसोई विचों लिया के खाना, टेबल पर बैठ के खाइए जां जिथे भी खाइए, आप जो बर्तन मांज भी लीए तो उन्हें बर्तन मांजद भी एक एक्सरसाइज हो। सवेरे उठे उठते सार अपना बिस्तरा जोड़ा उसने झाड़ के फिर दोबारा बिछाया, अपनी चादर की तह लगाई, सराना सुना ठीक किया। ये छुट्टियां छुट्टियां सवेरे सवेरे जी साड़ा शरीर सुस्त होया हों, उंगलों जड़ियाँ आकड़ जा, मैंने पता है इस गल का बजुर्गों दक्सर ही उंगल आकड़ जा। तो सवेरे सवेरे तुम ये काम करोगे तो उंगलों जड़ियाँ तंदुरुस्त होनी शुरू हो जाए। सैर करो, सैर बड़ी जरूरी है जी। साड़ा शरीर जड़ा ये बैठने वास्ते बनाया ही नहीं परमात्मा, ये जब तक चलता है इसनों चलाना चाहिए। सब तो वड्डी जिहड़ी मैं बेनती करनी वो है कि खुश रहो, खुश रहना, हसना, ये सब तो वड्डी कसरत है और सब तो ज़्यादा एनर्जी दिंदा है हसना। खुश रहना बहुत चंगा है, किसी भी गल तो उदास ना हो। हाँ एक मैं होर बेनती करांगा कि कई बार असी बजुर्ग लोग जड़े ना साड़ियाँ खाशा बढ़ जांदियां। मैंनू पता मैं जिवें जिवें उम्र दे वड्डा हुंदा जांदा तिवें तिवें मैंनू पता, इसे करके मैं बजुर्गों नूं हदायत कर रहा हाँ कि आओ आपां अपने बजुर्गी नूं अपने बुढ़ापे नूं तंदुरुस्त बना के रखिए। तो हसदे रहो, बच्चों के नाल बैठो। हाँ एक मैं जरूर बेनती करा कि बच्चों के नाल बैठ के खाना खाओ, पर बच्चों वर्गी खुराक ना खाओ, वो खाओ जिहड़ी तुहाडे सहदे नाल खुराक पच जाए। जिवें मैं उदाहरण के तौर पर जदों आपां 20 साल दे सीगे 40 सालों तक बड़ी दौड़ तेजी नाल दौड़ लैंदे सी ना, है ना जी। तो हौली हौली हुण साडी जिवें जिवें उम्र वध गई तिवें तिवें जिहड़ी उह दौड़ जिहड़ी आ उह घट गई, तो हुण चलना फिरना भी कई बारी मुश्किल हो जाता। इस करके जिवें जिवें साडी चाल जिहड़ी आ हौली हुंदी जांदी तिवें तिवें साडी पाचन शक्ति भी हौली हुंदी जांदी, साडी जठर अग्नि जिहड़ी है वो कमज़ोर होनी शुरू हो जाती। सो इस करके सानू उन्ना ही खाना चाहिए है जिन्नी साड़ी जरूरत है। स्वाद दे नाल स्वाद करके कि खाना बहुत स्वाद बनया, अज परौंठे बने हैं तो मैं हुण 2-4 परौंठे खा लवां, नहीं वो पहला वाली गल तो रही नहीं। सो इस करके परौंठे भी घट कर दईए, वो चीज़ा ना खाइए जिहड़ियां सानू पचण ना ते जिहड़े सानू तकलीफ देण। इन्नी भी खुराक घट नहीं खानी कि तुहानू बिल्कुल एनर्जी ना मिले, उन्नी खानी है जिन्नी साड़ी जरूरत। थोड़ी जी कहिंदे हुंदे आयुर्वेद खास करके इस गल दी हदायत करदा, भुख रख के खानी चाहीदी है। मतलब तुसी जे रोटी 4 रोटियां दी तुहानू भुख है तो तुसी 3 रोटियां खाओ, 1 रोटी दी भुख छड्ड लो, थोड़ी देर बाद फिर थोड़ा बहुत कुछ खा लो। तो हर वेले भी ना खांदे रहो, थोड़ा थोड़ा खाओ पर हर वेले भी ना खाओ। जिन्ना आपां खावांगे उन्ना हौली हौली, क्योंकि साडा जिहड़ा मैदा साडा कमज़ोर हो जाता, साड़ी इम्यूनिटी जी कमज़ोर हो जाती, उन्होंने पचाने में टाइम लगता, पहले नालों ज़्यादा लगता टाइम, है ना, क्योंकि असी ज़्यादा शरीर काम तो करते नहीं ना, असी उन्ना दौड़ सकते जिन्ना पहला बच्चे जिदा दौड़ते हैं जवान वो खाण चंगी गल। सो इस करके परिवार में बैठ के परिवार के नाल खाना खाओ, वो सब तो वड्डी गल है। परिवार के नाल खुशी के पल सांझे करो, हसो, बच्चों खिडाओ, छोटे बच्चों खिडाओ, नाले तां अंदर दी खुशी बनेगी, नाले बच्चों एक खिडावा मिल जाएगा, बच्चे भी खुश आप भी खुश। एक मैं होर बेनती करनी कि घर विच बच्चियां बच्चों के रोज़ के चलन फिरन ते बहुती तर्क भी नहीं करनी है, उन्होंने हर वेले भी हदायतां नहीं करते रहना, तू कित्थे गया सीगा, तू कित्थों आया, हर वेले पुछदे रहिए। बस इन्ना जरूर आपां ध्यान रखिए कि बेटा तुसीं चले हो ध्यान ना जाए, तुसीं आए हो ठीक ठाक आए हो,
इन्ना पुछना साडा फर्ज बनता, इन्ने नाल बच्चा तुहाडे नाल सांझ पा के रखेगा। जे असीं बच्चे नूं हर वेले ही बच्चियां नूं, बच्चियां तों भाव मेरा नूहां धीआं बेटे बेटियां उन्हां दा, ते हर वेले आपां इही पुछदे रहे उत्थे क्यों गया सीगा, उत्थों कित्थों आया तूं, इही पुछदे रहे। फिर तुहाडे कोलों ना उह चोरी करन दी कोशिश करन, छुपण दी कोशिश करनगे। उह कहणगे वी बापू जी बैठे होए ऐ, इहनां नूं की दसीए वी कित्थों आए ते कित्थे चले। बच्चे उन्हां ने अपने काम करने, उन्हां नूं करन दिओ काम, है ना। सो बच्चों की खुशी के नाल खुशी माणो, और हर वेले बच्चों नूं इंज लगे ही ना कि बजुर्ग साडे ते बोझ बने। वाहिगुरू करे सब नूं लम्मियां उमरां बख्शे, पर लम्मी उम्र भी जिहड़ी उह तंदुरुस्ती दी होवे, और तंदुरुस्ती तां ही रह सकदी है जे असीं अपने आप दी संभाल करिए। अपने आप नूं बुढ़ा ना समझो, मैं तां इह कहांगा, अपने आप नूं बुढ़ा ना समझो, अपने आप नूं तंदुरुस्त बनाउण दी कोशिश करो। इह गल पक्की है कि उम्र वड्डी होगी, और इह वी गल पक्की है कि उम्र छोटी रहेगी। वो जिहड़ी छोटी उम्र रहेगी है ना जी, उहनूं आपां तंदुरुस्त रखणा। सो इह मेरियां कुझ बेनतियां। सब तो वड्डी खुराक जिहड़ी आ उह हसणा, खुश रहना। खुश रहो ते खुश रखो, बच्चों के नाल छोटिया छोटिया गल्लां करके उन्होंने हसाओ। बाबाणियां कहानियां पुत सपुत करेन, बच्चों अपने बजुर्गों दियाँ वड्डियां वडेरियां दियाँ कहानियां सुनाओ, अपनिया बचपन दियाँ कहानियां सुनाओ। छोटिया छोटिया जिहड़ियां तुसीं शरारतां करदे सी, है ना जी, तो माँ बाप कन्नां दे उत्ते कला भी दिंदे हुंदे सीगे, कन्न भी खिंचदे सीगे, स्कूल जांदे सीगे, स्कूल जे शरारत कीती ते मास्टर कन्न खिंचदे सीगे, कन्न फड़ा भी दिंदे, है ना। मैनूं भी मैं भी कन्न फड़दा रहा ना, उह मुर्गा बणाउंदे हुंदे सीगे। वो कहते कहते बच्चों ने मुर्गा बन के भी दसना चाहिए कि इंज मुर्गा बनी दा, सानू इंज मुर्गा बनाउंदे, उहदे नाल बच्चों को खुशी मिलेगी, तुहाडी तंदुरुस्ती एक एक्सरसाइज हो जाणी। सो मेरिया छोटिया छोटिया गल्लां वल ध्यान करियो। मेरा अज का वीडियो बनाने का मतलब सिर्फ इन्ना ही है कि असी जिस अवस्था में बुढ़ापे की अवस्था में लंघ रहे हाँ, इसनों आप तंदुरुस्त रखिए, कि बच्चों को यह जरूरत ना पवे कि ये बजुर्ग साडा साडे ते बोझ बन गया, इसनों हुण किसी बजुर्ग आश्रम वृद्ध आश्रम में छड्ड जाइए। असी बच्चों के नाल मिल के रहिए, अपने बच्चों को प्यार करिए, अपने पोतरे पोतरियों को प्यार करिए, सबना गल वकड़ी में लीए, जिनी सलाह मंगण उन्नी नेक सलाह देिए, एवें वाधू सलाह ना देिए, उन्होंने नुकताचीनी ना करिए, उन्होंने जीवन दो अपनी मर्जी नाल जीवन दो, आप भी आजाद होकर जियो, बच्चों भी आजाद होकर जीवन दो। किसी तरह का बोझ नहीं बनना चाहिए, ना असी शब्दों करके बोझ बनीए, ना असी शरीर करके बोझ बनीए। सो इनिया मेरिया बेनती चंगी लगन तो जरूर अपनायो, ना कोई गल मेरी चंकी लगे तो मैं बुढ़ा समझ के माफ़ कर दे, है ना जी, बुढ़िया माफ़ कर दीदा, कमजोरों माफ़ कर दीदा। सो हसते रहो, जुग जुग जियो, हसाते रहो, खिड़ खिड़ के हसो। अजकल तो हसना भी जड़ा ना वो फैशन जहा बन गया, पहला तो लोग जो गल हों तो खिड़खिड़ा के हसते होंगे सी, तो हूँ तो बहुत खुशी वाली गल हो हसना हो तो फिर उन्होंने हसन च भी खुशी होंगे, फिर इंज करे नहीं करना, पूरा हसना। पार्कों के देखते हो गए योगा कराने वाले जिहड़े ना वो नकली हासा हसाउंदे आ, तां कि साडे अंदर जिहड़े ना कई जरासीम ऐसे पैदा हो जाते जिहड़े हासे नाल ही बाहर निकल जाते। सो खिड़खिड़ा के हसो, बच्चों के नाल बैठ के हसो, घर में हसो, दोस्तों नाल हसो, मौज करो, और दायरे में रह के हर तरह की खुशी माणनी, चंगी चंगी गल्लां करिए, चंगी चंगी गल्लां सुनाइए, क्योंकि ये अपनी जांदी वार है, अखीरला समां है ना जी। कबीर साहब का एक गुरु ग्रंथ साहब की बाणी च नहीं बाहर एक श्लोक है, वह कहते कबीर जब तुम आए जगत में, जग हसा तुम रोए, ऐसी करनी कर चलो, तुम हसो जग रोए। सो इस तरह का आप कर्म करके जाइए जिद लोग याद कर के फलाना बजुर्ग जोड़ा बुढ़ा गया वो बड़ा जिंदा दिल से, जिंदा दिल हो के जीए से, ठीक है जी। अगली मुलाकात फिर किसी मैं विज्ञानी किसी ज्ञानी पढ़ के आप दे नाल सांझी करांगा जी। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी।